है सर? मैं असम हैलाकंदी से है, हैलाकंदी से। अच्छा, क्या प्रॉब्लम है आपको? मेरा वो शोल्डर का प्रॉब्लम है, अच्छा वो तो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस। अच्छा, सर को शोल्डर में पेन है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस है और लंबर में है, लोअर बैक में पेन है। 300-400। ओके सर, ढीला ढीला, लूज, बस लूज लूज, बस सांस लीजिए, छोड़ दीजिए, लूज। दो दिन बाद